अस्सलाम वालेकुम जी। लो जी, आज तुहाडे वास्ते एक होर वीडियो लैके आए हैं। तुसीं वेख सकते हो कमाद दा वड है। इत्थे गुज़िश्ता 2 सालों तो कमाद लगे अस, ठीक है जी। तो अज तुहानूं विखाने गाजी दी परफॉर्मेंस कमाद दा वड वाहण लगे हैं। मैं आख्या तुहानूं चैक कराइए। यह हाले साडे कोल जी लम्मियां कुड़ां वाली, हाले छोटियां वाली नहीं। यह गाजी है 2010 मॉडल जे। ये तक टोटल जैनवन इंजन को लैके हिस्से तो लैके टायरों तक, पिछले टायर भी तुम देख सकते हो कितनी गुड्डी है। ये गड्डी थोड़े सामने परफॉर्मेंस बनाने वड के बादशाह ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਚੌਕੇ ਲੋਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਬਾਂਦੇ ਫੁੱਲ ਹੱਲਾਂ ਸਾਡੇ दौर नहीं छड़िया। गड्डी बह गई है, इन्होंने दौर नहीं छड़िया। जगह पाया पुट्ठा हो के निकलिया ट्रैक्टर, इन्ना दौर लाया। फिर नवीं थां तो कैब दिखा चल भाई। चूहे की घेर